तो गाइस हम लोग माकड़मंद 3 रास्ते पे अभी खड़े हैं और फ्रेंड्स लोग अभी आए नहीं हैं, तो हम उसका वेट करेंगे इधर पे। तो ये सीधा रास्ता मोटी करवल की तरफ जाता है और अभी ये लेफ्ट साइड में वो गणेश धोत की तरफ जाता है। हेलो गाइस, तो अभी हम लोग जा रहे हैं जामनपाड़ा धोने के लिए और अभी हम माकड़मंद में हैं। माकड़मंद फुलवाड़ी अभी 3 रास्ते पे अभी खड़े हैं और हमारे सभी फ्रेंड्स अभी आ गए हैं, तो अभी हम जामनपाड़ा धोत देखने जाएंगे। तो वीडियो आगे देखिए। गाइस, तो अभी हम पहुंच चुके हैं यहाँ पे जामनपाड़ा में। तो अभी इधर पे बहुत सारे पब्लिक है, तो हम लोग सभी लोग यहाँ पे ही ऑलरेडी बाइक रख के जाते हैं, लेकिन हमको थोड़ा ऑफ रोडिंग का एक्सपीरियंस है, तो हम लोग डायरेक्ट तक लेके जाएंगे बाइक। तो सब हमारे फ्रेंड्स सभी हम लोग यहाँ के नज़दीक में से ही है, तो सभी बाइक डायरेक्ट तक लेके जाएंगे। ये सभी लोग चलते हुए जा रहे हैं। वहाँ पे कार बाइक वहाँ पे ही पार्क किया था। तो अभी आगे देखो और एंजॉय करो। तो फाइनली हम लोग यहाँ पे पहुँच चुके हैं। ये सभी मेरे फ्रेंड्स लोग हैं और बाइक वहाँ लास्ट तक ही पहुँचती है, फिर भी हम लोग यहाँ पे लेके आए हैं जैसे तैसे करके। तो अभी हम लोग ऊपर जाएंगे। अभी अच्छा है कि थोड़ा बारिश नहीं आ रहा है, तो अभी हम लोग अच्छे से जाएंगे। तो अभी ये सभी फ्रेंड लोग अभी जा रहे हैं और मैंने भी हाँ। अभी हम बॉर्डर क्रॉस कर रहे हैं पानी में से। जल्दी चलो भाई।
साइलेंट लवर इधर पे कहाँ भटक गया है? भटक गया हूँ मैं रास्ते में। कौन कौन है पकड़े क्या मैं याद कर? हाँ ठीक है, चलो मिलते हैं। हाँ लाइक सब्सक्राइब प्लीज। और अभी जो मिला वो मेरा बहुत अच्छा दोस्त है। वो अभी घूमने के लिए आया था तो रास्ते में मिल गया था। तो अभी हम पहुंच चुके हैं। अगर यहाँ पे कुछ आपको खाना हो तो यहाँ पे मक्का, ये ककड़ी, ऐसा सब कुछ मिल जाएगा। You said never let me go. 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 You said never let me go.
ये सभी मेरे फ्रेंड्स लोग हैं, अंदर जाके नहा रहे हैं और मैं इधर पे थोड़ा वीडियो बना रहा था, तो थोड़ी देर बाद में जाऊंगा नहाने के लिए। और बहुत सारा अच्छा व्यू है यहाँ पे, सब आप लोग देखते रहिए। धारा जो दिखाई रहे सीन। तो अभी हमने फाइनली वाटरफॉल्स विजिट कर लिया है, तो अभी हम वापस घर की तरफ निकल पड़े हैं। दिया है तो इसने आगे दिया है, तो हम लोग यहाँ पे थोड़ा देख लेते हैं क्या खाना है। बहुत अच्छे से राइट से थोड़ा सा ये है अनकटेड महादेव तो अभी हमारे आगे वो जो जा रहे हैं वो लोग हमारे नए फ्रेंड्स हैं और हमारे चैनल भी सब्सक्राइब किया है, तो आप भी सब्सक्राइब कर लें और सपोर्ट करें। हेलो गाइस, तो आज की ट्रिप हमने सक्सेस कर ली है, तो हम लोग अभी घर पे जाएंगे। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें और अपने फ्रेंड को शेयर करें और लाइक करें। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग।